तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे होंडा शाइन जो हमने इसकी अभी सर्विस करी है तुरंत ही। स्टार्टिंग वगैरह की प्रॉब्लम थी इसके अंदर, जो बिल्कुल ओके हो गया। 1 मीटर नहीं चल रहा था इसका, मीटर केवल डाला नया, ऑयल वगैरह नया डाला है। अब ये जाने के लिए तैयार हो रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं होंडा ड्रीम योगा है ये, और ये गाड़ी तैयार हो चुकी है पूरी तरीके से। और दोस्तों दूसरी गाड़ी है डिस्कवर। डिस्कवर 150S, तो देख सकते हैं ये गाड़ी लगभग तैयार हो चुकी है। और पॉलिश वगैरह मार के रेडी हो जाएगी है।